खबर उत्तर प्रदेश के नोएडा से सामने आई है, जहां पर बता दें कि नोएडा में स्थित एक दवा बनाने वाली कंपनी का सिरप पीने से उज्बेकिस्तान में तकरीबन 18 बच्चों की मौत हो गई। मिडिल ईस्ट का देश उज्बेकिस्तान में एक दर्दनाक खबर सामने आई। उज्बेकिस्तान में इंडियन कफ सिरप पीने से 18 बच्चों की मौत हो गई। उज्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय का दावा है कि 18 मरने वाले बच्चों ने इंडियन कंपनी का कफ सिरप पिया था। इस कफ सिरप को इंडियन दवा कंपनी मैरियन बायोटेक लिमिटेड ने बनाया था। लैब की जब जांच की गई तो पाया गया कि सिरप में गंदी एथिलीन ग्लाइकॉल थी। बता दें कि 27 तारीख को सेंट्रल और लोकल जांच एजेंसियां 5 सैंपल लेकर गई। इनमें सिरप, टैबलेट और सिरप में मिलाया जाने वाला रॉ मटेरियल है। कंपनी यहाँ 2010 से रजिस्टर्ड है। राहत की बात यही रही कि कंपनी का इंडिया में मार्केट नहीं है। सेक्टर 67 में कंपनी मेडिकल की टीम पहुंची। तस्वीरें हम आपको सीधे तौर पर दिखा रहे हैं। दवा बनाने वाली कंपनी के पीने से उज्बेकिस्तान में 18 बच्चों की मौत हुई है। सिरप में गंदी एथिलीन की जो बात सामने आई है, लोकल जांच एजेंसियां 5 सैंपल लेकर गई हैं। बड़ी और अहम खबर ये हम आपको नोएडा से बता रहे हैं, जहां पर 18 बच्चों की मौत हुई है उज्बेकिस्तान में। बता दें कि ये कंपनी जो है नोएडा में स्थित है, सिरप बनाती है। लोकल जांच एजेंसियां जो है वहां पे पहुंची हैं और सिरप को लेकर रवाना हुई।